नमस्कार, मैं डॉक्टर शिल्पा गांधी, छाती रोग शल्य चिकित्सक नागपुर से। आज हम बात करेंगे खांसी में खून कंट्रोल व इलाज के बारे में। खांसी में खून आ रहा है, यह खतरनाक हो सकता है। टीबी या फेफड़ों के कुछ इन्फेक्शन में फेफड़ों की नसें फट सकती है, तो ब्रोंकियल आर्टरी एम्बोलाइजेशन से इन नसों को ब्लॉक किया जा सकता है, परंतु यह स्थायी इलाज नहीं होता। सर्जरी हमेशा खराब हिस्से को हटाकर लॉन्ग टर्म समाधान दे सकती है। इसलिए अगर खांसी में खून आ रहा है तो देरी न करें, जल्दी इलाज आपकी जान बचा सकता है।